तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे एक साइबेरियन बर्ड है जो कि दूसरी कंट्री से माइग्रेट करके यहाँ पे आता है, जो कि माघ मेला के समय में। तो अभी आया हुआ है, तो उसी को अभी हम लोग खिलाते हैं। हाँ, उधर लीजिए, उधर लीजिए, उधर लीजिए। ये देखिए, अभी एक भी नहीं था, धीरे धीरे सब आने लगा। ये देखिए, ये देखिए। तो मुंह पे देंगे, मुंह पे। तो लास्ट बचा है दोस्तों, लास्ट बाइट उड़ाते हैं।